अभी पहुँचे हैं क्योंकि तो भी बस यहाँ से चाबी लेंगे और फ्रेश होंगे। फ्रेश होकर फिर नीचे उतरेंगे, थोड़ा सा बाहर फिरेंगे और फिर अगले दिन की एक्टिविटीज़ आपको दिखाऊंगा। छोटी छोटी चीज़ें दिखाऊंगा 1-1 मिनट की, ताकि आपको आप लोग घर बैठे एंटरटेन हो सकें, आपको चीज़ें देखने को मिले मुख्तलिफ।